और दाईफुकू। गॉडेस निन्रिर, प्लीज मुझ पर अपनी कृपा बनाए रखिए। हाँ हाँ ठीक है, मेरे पास आ जाओ। क्या तुम सब लड़कियाँ यहाँ क्या कर रही हो? तुमसे मिलके अच्छा लगा, दूसरी दुनिया से आए इंसान। हेलो दूसरी दुनिया के इंसान। हाय, कैसे हो? कौन है? हमने उस दिन इत्तेफाक से तुमसे ढेर सारी मिठाइयाँ लेके